إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم حاضرین ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبہ جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین وہ حکام جن سے بچنا ضروری ہے اب تک اس عنوان پر چار خطبے ہو چکے ہیں اور یہ پانچواں خطبہ ہے انشاءاللہ یہ سلسلہ ابھی جاری رہے گا اب تک 11 اعمال میں نے ذکر کیے ہیں جن سے بچنا ضروری ہے اور ان پر تفصیل سے گفتگو ہوئی ہے 12 کام جن سے ہم کو بچنا ضروری ہے شراب نوشی شراب پینا اسلام میں حرام ہے شراب کا نام لیا جائے تو بہت سارے لوگ ایک خاص قسم کی شراب کو اپنے ذہن میں تصور میں لاتے ہیں جب شراب کی بات کی جائے تو ہمارے ذہن میں یہ بات رہے کہ وہ تمام چیزیں جو انسان کو اس کی عقل کو زائل کر دیں اس کی عقل کو معوف کر دیں اور انسان نشے میں ہو جائے تو شراب میں وہ تمام چیزیں آ جاتی ہیں وہ منشیات جن کے استعمال کرنے سے انسان نشہ میں ہو جائے وہ تمام چیزیں حرام ہیں چاہے وہ شراب کی شکل میں ہو یا کوئی سونگھنے والی چیز ہو یا کوئی کھانے والی چیز ہو یا انجیکشن ہو یا کوئی ایسی چیز ہو جس کے استعمال کرنے سے انسان کی عقل معوف ہو جائے تو وہ شراب کے حکم میں آتی ہے شراب یہ حرام ہے صحیح بخاری کی اس حدیث سے میں اپنے گفتگو کی ابتدا کرتا ہوں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زانی جب زنا کرتا ہے تو وہ مومن نہیں رہتا ہے شرابی جب شراب پیتا ہے تو وہ مومن نہیں رہتا ہے
और चोर जब चोरी करता है तो उस वक्त वो मोमिन नहीं रहता है। अगर शराब पीते हुए इंसान मर गया तो वो ईमान की हालत में नहीं मरेगा। जिना करते हुए अगर इंसान की मौत आ गई तो वो ईमान की मौत नहीं होगी। चोरी करते हुए अगर इंसान मर गया तो वो मोमिन की हालत में नहीं मरेगा, ईमान की हालत में नहीं मरेगा। मुहद्दिसीन ने इस हदीस की तशरीह इस तरह बयान की है कि जब इंसान चोरी करता है, जिना करता है, शराब पीता है तो उसका ईमान उसके ऊपर निकल जाता है और छतरी की तरह से उसके ऊपर रहता है। जब वो अपने उस अमल से फारिग होता है तो उसका ईमान उसके जिस्म में लौट जाता है। शराब पीते हुए अगर इंसान मर गया तो ईमान की मौत नहीं होगी, इसलिए शराब से अपने आप को बचाओ। सही बुखारी की हदीस है। इसी तरीके से सही बुखारी की वो हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज में जा रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आपकी ज़ियाफ़त के लिए आपके सामने दो प्याले पेश किए गए, एक प्याले में दूध था और दूसरे प्याले में शराब था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध का प्याला उठा लिया और शराब का प्याला छोड़ दिया। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो उस वक्त आपके साथ में थे, उन्होंने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, आपने फितरत को अपनाया है, अगर आपने शराब का प्याला उठा लिया होता तो आपकी उम्मत गुमराह हो जाती। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शराब का प्याला नहीं उठाया बल्कि आपने दूध का प्याला उठाया, जो इंसान की फितरत है। इंसान पैदा होते ही सबसे पहले दूध की तलाश करता है और सबसे पहले उसे दूध पिलाया जाता है। इसी तरीके से सही बुखारी की एक और हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना मिन अशरातिस साअति अन युरफअल इल्म, क़यामत की निशानियों में से ये निशानियां हैं कि इल्म उठा लिया जाएगा। वयस्बुतल जहलु, और जहालत आम हो जाएगी। वयुशरबल खमरु, और शराब पिया जाएगा। वयज़हर ज़िना, और ज़िना आम हो जाएगी। यानी जब ये चीज़ें हो जाएंगी तो इसका मतलब क़यामत करीब आ चुकी है, आज इल्म उठा लिया गया है। इल्म से मुराद वो गहरा इल्म, तौहीद का इल्म, जिससे इंसान अल्लाह की मारिफत हासिल करता है, जिससे दीन की मारिफत हासिल करता है, जिससे रसूल की मारिफत हासिल करता है। उस दीन की कमी हो गई है। बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जो उलमा की शक्ल में नज़र आते हैं लेकिन उनके पास गहरा इल्म नहीं है, तौहीद का इल्म नहीं है, दीन की बुनियादी बातों का इल्म नहीं है। तो इल्म उठा लिया जाएगा यानी इल्म की कमी हो जाएगी। वरना इल्म का दौर है ये, दुनियावी इल्म बहुत ज़्यादा फैल चुका है, तो यहाँ से मुराद दीनी इल्म है। युरफ़ाल इल्म, इल्म को उठा लिया जाएगा। वयस्बुतल जहलु, जहालत आम हो जाएगी, यानी आदमी के पास दीन का इल्म कम रहेगा। कितने लोग ऐसे हैं जो 60 साल से, 70 साल से, 80 साल से मुसलमान हैं लेकिन उनको दीन की बुनियादी बातें भी नहीं मालूम हैं। वयुशरबुल खमरु, शराब पिया जाएगा। आज आप देखें कि कैसा शराब का दौर चल रहा है, कदम कदम पर आपको शराब की दुकानें मिल जाएंगी और जैसी शराब चाहे मिल जाएगी। और हमारे नौजवान शराब के रसिया होते जा रहे हैं, मुनशियात के आदि होते जा रहे हैं, चाहे वो शराब की शक्ल में हो या अफ्यून की शक्ल में हो या किसी टैबलेट की शक्ल में हो या कोई चीज़ सूंघने वाली हो या इसी तरीके से वो पान बीड़ी गुटखा जिसमें इंसान की अक़ल को ज़ायल करने वाली चीज़ें मौजूद हैं वो सब हराम हैं। आज सिगरेट पीना आम हो गया है, आज गुटखे खाना आम हो गया है। और आपको मालूम होना चाहिए कि ये चीज़ें आपकी सेहत के लिए भी मुज़िर हैं। आज किडनियाँ ख़राब हो रही हैं, आज लीवर ख़राब हो रहे हैं, आज इंसानों को साइड इफ़ेक्ट जो हो रहा है इन्हीं गलत चीज़ों के इस्तेमाल की वजह से ज़्यादा हो रहा है। आज इंसान ब्रेन ट्यूमर का शिकार हो रहा है। ये सारी चीज़ें क्या हैं, इंसान की सेहत को ख़त्म कर देती हैं। इसलिए हमारी मस्जिद में अगर कुछ लोग ऐसे बैठे हैं जो सिगरेट पी रहे हैं,
जो पान बीड़ी गुटखा का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें तंबाकू होता है, जिससे इंसान की अकल ज़ाये हो जाती है, वो आज से तौबा कर लें और आइंदा इसके इस्तेमाल से अपने आप को बचाने की कोशिश करें और मुकम्मल तौर पर परहेज़ करें। वयुशरबुल खमरु, शराब पिया जाएगा। वयज़हरुज़ ज़िना, और ज़िना आम हो जाएगी। आज किस कदर ज़िना आम हो गई है। ये पहले इंसान अगर कोई गुनाह करता था तो वो छुप छुप के रहता था, आज लोग फ़ख्र के साथ बयान करते हैं अपने गुनाहों को। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, सही बुखारी की हदीस है कि हज़रत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अबू तलहा अंसारी के घर में शराब का दौर चल रहा था और अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लोगों को शराब पिला रहे थे। अचानक एक मुनादी आवाज़ देता है। अबू तलहा अंसारी कहते हैं, बाहर निकलो, देखो आवाज़ कैसी आ रही है। अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बाहर आते हैं, देखते हैं कि एक शख्स मुनादी कर रहा है, लोगों शराब हराम कर दी गई है। हज़रत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, हुक्म दिया गया कि शराब को फेंक दिया जाए और शराब के बर्तनों को, उन हंडियों को जिसमें शराब रखी गई थी, उनको तोड़ दिया जाए। रावी हदीस कहते हैं कि कुछ लोगों ने गिलास को अपने होंठों पे लगा रखा था और जैसी ही ये बात मालूम हुई, उसको फेंक दिया और गिलास को तोड़ दिया। मेरे भाइयों, सिर्फ शराब ही हराम नहीं है, बल्कि वो बर्तनें जिसमें शराब तैयार की जाती है और वो गिलास जिसमें शराब पिया जाता है, हमारे नबी ने उसके इस्तेमाल से भी मना किया है। इसीलिए सहाबे किराम ने ना सिर्फ ये कि शराब फेंक दिया, बल्कि शराब पीने के बर्तनों को भी तोड़ दिया और शराब की हांडियों को भी फोड़ दिया। सहाबे किराम ये नहीं कहते थे, देखेंगे, सोचेंगे, करेंगे। हुक्म नाजिल हुआ, नबी का फरमान आया, हांडियाँ तोड़ दी गईं। देखने वालों ने कहा, मदीने की गलियों में वो शराब बह रही थी जो आम लोगों को नसीब नहीं हुआ करती थी। ग़ज़वे खैबर के मौका पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि गधे का गोश्त हराम कर दिया गया है। सहाबे किराम कहते हैं, हंडियाँ और देगचियाँ आग पर चढ़ी हुई थीं, गोश्त तैयार हो गया। अल्लाह के नबी का ऐलान आया कि गधे का गोश्त हराम हो गया है, हंडियों को फोड़ दिया जाए, गोश्त को फेंक दिया जाए। सहाबे किराम ने पका हुआ गोश्त फेंक दिया, ये नहीं सोचा कि ये पक गया है, खा लेंगे, आइंदा इसका एहतियात करेंगे। हमारे लोगों को जब कोई मसला बताया जाता है तो कहते हैं, अभी इसको इस्तेमाल कर लेंगे, आइंदा से बचने की कोशिश करेंगे। नहीं, नबी का हुक्म आया, होंठ से लगा हुआ जाम भी फेंक दिया गया। सहाबे किराम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म पा करके गधे के उस गोश्त को फेंक दिया। हुजूर की खिदमत में आए, कहा, अल्लाह के रसूल, अगर हमने हंडियों को फोड़ दिया तो हम खाना किस में पकाएंगे? हम मुसाफिर हैं और हम जंग के मैदान में हैं, इसलिए हमें हंडियों की इजाज़त दे दी जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठीक है, लेकिन उसको अच्छी तरह से धो लिया जाए। तो वो चीज़ें जिसमें शराब पी जाएँ, वो चीज़ें जिसमें शराब तैयार किया जाए, वो तमाम पैमाने और वो तमाम देगचियाँ भी, उनका इस्तेमाल करना हराम है, उससे बचना चाहिए। बाद सहाबा ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, हम खजूर का शराब बनाते हैं, अंगूर का शराब बनाते हैं, इसी तरीके से जौ का शराब बनाते हैं। खजूर भी हलाल है, अंगूर भी हलाल है, जौ भी हलाल है। हमारे नबी ने फरमाया, कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर वो चीज़ जो इंसान को नशा पैदा कर दे वो हराम है। आप जो खाना खाते हैं, आप जो पानी पीते हैं, आप जो जूस पीते हैं, वो जूस में भी जब ऐसी कैफियत पैदा हो जाए कि उसके इस्तेमाल से इंसान को नशा आ जाए, तो वो चीज़ें भी हराम हो जाएंगी। जब उसके अंदर नशा की ताकत आ जाए तो वो हराम हो जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर वो चीज़ जिससे नशा आ जाए वो हराम है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा में फरमाया, यसअलूनक अनिल खमरी वल मैसरी, ऐ अल्लाह के रसूल, लोग आपसे पूछते हैं शराब के मुतालिक, जुआ के मुतालिक, कुल कह दीजिए, फीहिमा इस्मुन कबीर, इसमें बड़ा गुनाह है। ये जुआ और शराब जो तुम इस्तेमाल करते हो, पीते हो, इसमें बड़ा गुनाह है। वो मुनाफिउ लिन्नास, लेकिन लोगों के लिए फ़ायदा भी है, लोगों के लिए फ़ायदा भी। ये पैमाना है जिसको हमको समझने की ज़रूरत है।
बहुत सारे लोग जो हराम चीज़ें हैं उसके फ़ायदे गिनवाते हैं, हराम चीज़ों में भी अल्लाह ने फ़ायदे रखे हैं, लेकिन शरीयत का वसूल ये है कि कोई भी चीज़ उसको पैमाने पर रखा जाए, उसका नुकसान ज़्यादा है तो वो हराम है, उसका नफ़ा ज़्यादा है तो वो हलाल है। अल्लाह ताला ने क्या कहा शराब के मुतालिक, जुआ के मुतालिक क्या कहा, फीहिमा इस्मुन कबीर, इसमें बड़ा गुनाह है, वह मुनाफिउ लिन्नास, और लोगों के लिए फ़ायदा भी है लेकिन नुकसान फ़ायदे से ज़्यादा है, इसलिए उसको हराम कर दिया गया। तो शराब पीने वाला ये ना सोचे कि इससे गम गलत हो जाते हैं, शराब पीने वाला ये ना सोचे कि इससे हमारे गम दूर हो जाते हैं, शराब पीने वाला ये ना सोचे कि इससे हमें फरहत व इंबिसात मिलता है। शराब हराम है गरचे उसमें कुछ फ़ायदे भी हों। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह मायदा में फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इन्नमल खमरु, बेशक शराब, वल मैसिरु, और इसी तरीके से जुआ, वल अंसाबु, बुत परस्ती, वल अज़लामु, और ये पासे जो जुआ खेलने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, रिजसुम मिन अमलिश शैतान, ये गंदे हैं, शैतानी कामों में से हैं, फजतनिबूहू, तुम अपने आप को इनसे बचाओ, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। शराब से अपने आप को बचाना है, जुआ से अपने आप को बचाना है, और शराब और जुआ और बुतपरस्ती ये शैतानी अमल हैं, जब तक हम इनको छोड़ेंगे नहीं, इनसे अपने आप को बचाएंगे नहीं, हम कामयाब नहीं हो सकते हैं। इसी तरीके से शराब पीने के जो नुकसानात हैं उसमें से एक ये है कि इंसान जब शराब पी लेता है तो उसको अपनी बहन में और अपनी बीवी में फ़र्क नहीं नज़र आता, अपनी माँ में और अपनी बीवी में फ़र्क नहीं नज़र आता है, वो अपनी शहवत पूरी करने के लिए किसी के ऊपर भी चढ़ जाता है, और उसको अपने और गैर की तमीज़ नहीं होती है। और इसी तरीके से शराब पीने वाला अक्सर लड़ाई झगड़े करता है, इसीलिए आपने अक्सर शराबियों को लड़ते हुए देखा होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया सूरह मायदा की रवायत है, आयत है, इन्नमा युरीदुश शैतान अन युक़िया बैनकुमुल अदावता वल बग़्ज़ा, बेशक शैतान इस बात का ख्वाहिशमंद है कि वो तुम्हारे दरमियान अदावत पैदा कर दे, वल बग़्ज़ा, और दुश्मनी पैदा कर दे, फिल खमरी, शराब के ज़रिए से, वल मैसिरी, और जुए के ज़रिए से, वयसुद्दुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, और तुमको अल्लाह के ज़िक्र से रोक दे, वानिस सलात, और नमाज से रोक दे, फहल अंतुम मुंतहून, तुम बचोगे कि नहीं। ये शराब के नुकसानात हैं, ये जुए के नुकसानात हैं कि इंसान शराब और जुआ का आदी हो जाता है तो आपस में दुश्मनियाँ होती हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं, अल्लाह के ज़िक्र से गफलत होती है, नमाजों से दूर हो जाता है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इनसे बचने का हुक्म दिया, और ये चीज़ें अल्लाह तबारक व तआला ने हराम की हैं। इसी तरीके से तेरहवीं चीज़ जिससे हमको अपने आप को बचाना है वो है मौसीकी, गाना बाजा। मेरे भाइयों, आज तो नबी के नाम पर डीजे बजाए जाते हैं, कल जो शहर में हुल्लड़बाजियां हुई, जो आपने देखा और आपने महसूस किया, नाम नबी का लिया जा रहा है, नबी की मीलाद का नाम के नाम पर जश्न मनाया जा रहा है, गाने सुने जा रहे हैं, म्यूज़िक बज रही है, डीजे बजाए जा रहे हैं, इनके अक्ल पर पर्दे पड़ गए हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन चीज़ों को ख़त्म करने के लिए आए थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत का मकसद था जिन चीज़ों का खात्मा, उन्हीं लोगों ने नबी के नाम पर उन चीज़ों का इस्तेमाल किया। तुफ है, अफसोस होता है ऐसे लोगों के ज़हनो दिमाग पर जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों का दम भरते हैं और उससे बढ़कर ये अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं। मेरे भाइयों, नाम रखने से कोई नेक नहीं हो जाता है। अगर आप किसी गंदी चीज के ऊपर शीशी में जन्नतुल फिरदौस का लेबल लगा दें तो वो जन्नतुल फिरदौस का खुशबू नहीं हो जाएगा, वो गंदगी गंदगी ही रहेगी। अल्लाह हमारे उन भाइयों को हिदायत नसीब फरमाए। गाना बाजा मौसीकी ये हराम है, अल्लाह तबारक व तआला ने इन चीज़ों से बचने का हुक्म दिया। अल्लाह ने फरमाया व मिनन्नासी मैं यश्तरी लहवल हदीस, लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो लहू बात को ख़रीदते हैं। लहवल हदीस से मुराद
अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ये इस उम्मत के सबसे बड़े मुफस्सिर हैं, इनसे बड़ा मुफस्सिर आज तक पैदा नहीं हुआ। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई हैं, हजरत अब्बास के बेटे हैं, सबसे बड़े मुफस्सिर हैं इस उम्मत के। कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ जो जिक्र किया है, वमन यश्तरी लहवल हदीस, जो बेकार की बातों को खरीदते हैं, यहाँ से मुराद गाना बाजा मौसीकी है। ले युज़िल अन सबीलिल्लाह बगैर इल्म, इनका मकसद है कि बगैर इल्म के ये लोगों को अल्लाह के रास्ते से भटका दें, लोगों को अल्लाह के रास्ते से भटका दें। इसका पस मंज़र क्या है? इसका पस मंज़र ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब लोग नबी की बातों को सुनने के लिए टूट पड़ते थे और कुरान की आयतों की तिलावत की जाती थी, तो ख़वातीन अपने घरों को खोल करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तिलावत को सुनने के लिए आ जाया करते थे। लोगों ने क्या किया? गाने वालियों को रखा, नाचने वालियों को रखा। मकसद क्या था? कि लोग नबी की मजलिसों में ना जाएं। जिस तरीके से आज हमारी मजलिसों को सबूताज करने के लिए, आज हमारी मजलिसों को फेल करने के लिए लोग मुख्तलिफ किस्म की मजलिसें लगाते हैं, उस जमाने में भी चल रहा था। लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिसों से रोकने के लिए, दीन की बातों से लोगों को रोकने के लिए लहवल हदीस गाने वालियों का इंतजाम करते थे और उसमें म्यूजिक और मौसीकी बजाई जाती थी ताकि लोग नबी की मजलिसों में ना जाएं, इनकी मजलिसों में आ जाया करें। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वयत्तखिज़ुहा हुज़ुआ, और अल्लाह के रास्ते पर जो चलने वाले हैं वो लोग, ये लोग उनका मजाक उड़ाते हैं। उलाइका लहुम अज़ाबुम मुहीन, इनके लिए दर्दनाक अज़ाब है, रुस्वा कुन अज़ाब है, सूरह लुक़मान की आयत है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको म्यूज़िक से महफूज रखे। मैं अक्सर कहता रहता हूँ, हमारी मस्जिद के सामने, हमारे दरवाजे के सामने अगर कोई म्यूज़िक बजाए, अगर कोई गाना बजाए, हम बर्दाश्त करेंगे नहीं, लेकिन लोग मस्जिदों में बजाते हैं। हमारे कल जो मोबाइल में ट्यून लगा हुआ है उसमें म्यूज़िक बजती है, सादा ट्यून रखो। कभी कभी इमाम साहब की तिलावत होती रहती है और आपकी म्यूज़िक बजती रहती है। बारहा समझाने के बावजूद हमारे नौजवान इसकी तरफ तवज्जो नहीं देते हैं, और बाज़ लोगों ने तो म्यूज़िक के बजाय अपने कॉलर ट्यून पे गाने रख लिए। अफसोस है मेरे भाइयों, गैरों की बात छोड़ो, हम अहले हदीस हैं और फ़ख्र के साथ ये कहते हैं कि हम किताब व सुन्नत के अलमबरदार हैं। अगर हमारी हालत ये है कि हमारी फ़ोन में म्यूज़िक बज रहा है, अगर हमारी हालत ये है कि हमारे फ़ोन में गाने बज रहे हैं, तो हम कैसे अहले हदीस? आज से ही अपने कॉलर ट्यून को दुरुस्त कर लो, सादा रखो, सादा रखो। गाना बाजा ये सब इस्लामी शरीयत में हराम है, इनसे अपने आप को बचाने की कोशिश करो। हज़रत अबू मालिक अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लयकूनन्ना मिन उम्मती अक्वामुन यस्तहिल्लूनल हिर्रा वल हरीरा वल खमरा वल मआज़िफ़ा, रवाहुल बुखारी, सही बुखारी की हदीस है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लयकूनन्ना मिन उम्मती अक्वामुन, मेरी उम्मत में कुछ लोग पैदा होंगे, मेरी उम्मत में कुछ लोग पैदा होंगे, यस्तहिल्लून अल-हिर्रा, वो जिना को हलाल कर लेंगे, वल हरीरा, रेशम के कपड़े पहनना हलाल कर लेंगे, वल खमरा, शराब को हलाल कर लेंगे, वल मआज़िफ़ा, और आलाते मौसीकी को हलाल कर लेंगे। मेरे भाइयों, आज उम्मत का एक बड़ा तबका है जो मौसीकी को जायज़ कह रहा है और दलील देता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने चंद लड़कियां दफ बजा रही थीं। वो अरफात का मैदान था या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम नहर था, कुर्बानी का दिन था, वो लड़कियां दफ बजा रही थीं। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो इस हदीस की रवायत करने वाली हैं कहती हैं वो मुग़न्नियात नहीं थीं, वो मुग़न्नियात नहीं थी, बस यूं ही खुशी में चंद अशआर पढ़ रही थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए और उन लड़कियों को भगा दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर छोड़ दो इनको, ये हर कौम के लिए एक ईद का दिन होता है, ये हमारे लिए ईद का दिन है। इस हदीस को लोगों ने मौसीकी को जायज़ करने के लिए अपना एक बेहतरीन जरिया बना लिया है। मेरे भाइयों, हदीस के अल्फाज पढ़ो, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला कहती हैं कि वो गाने वालियाँ नहीं थी, बस यूं ही कुछ अशआर पढ़ रही थी,
जैसे इस्लामी अशआर होते हैं, इस्लामी अशआर पढ़ने में या इसी तरीके से उसका धुन बनाने में कोई हरज नहीं है, लेकिन गाना बाजा मौसीकी ये सारी चीज़ें हराम हैं, इससे हमें अपने आप को बचाने की ज़रूरत है। इसी तरीके से अबू दाऊद की एक रवायत है, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाहा हर्रम अलैकुम अल खमरा वल्मैसिरा वल्कूबता, बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे ऊपर हराम करार दिया है अल खमरा शराब को, वल्मैसिरा और जुआ को, वल्कूबता और ढोल, मुहर्रम आते ही ढोल पीटते हैं ना लोग, ये ढोल बजाना, जुआ खेलना, शराब पीना, ये सब हराम है। इन्नल्लाहा हर्रम अलैकुमुल खमरा वल मैसरा वल कूबता, अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर हराम किया है शराब को, जुआ को, वल कूबता और ढोल को। वकाल, और आपने फरमाया कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर वो चीज़ जिससे नशा आ जाए वो हराम है, हराम है। म्यूज़िक से भी लोगों को नशा आ जाता है। आज बहुत अफसोस होता है हमारे बाहर घरानों में, मुस्लिम घरानों में जो बच्चियां ऐसे कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों में या कॉन्वेंटों में पढ़ती हैं जहां पर म्यूज़िक और डांस ये क्लास का एक हिस्सा हो गया है। मेरे भाइयों, अपने बच्चों को उन स्कूलों से निकाल लो, बच्चे जाहिल रह जाएं, अल्लाह का तकवा पैदा होगा, जन्नत में चले जाएंगे। लेकिन ऐसी तालीम जो हमारे दीन से हमको गाफिल कर दे, हमारे बच्चों को हमसे गाफिल कर दे, दीन से बेदीन हो जाएं, ऐसी तालीम की ज़रूरत नहीं है। कितने मुसलमान बच्चियां हैं और बच्चे हैं जब म्यूज़िक बजी जाए तो वो थिरकने लगते हैं, मुस्लिम बच्चियां नाचने लगती हैं, मुस्लिम बच्चे नाचने लगते हैं, म्यूज़िक बजते ही इनके पैर थिरकने लगते हैं। और बहुत माँ बाप शौक़ से देखते हैं, बाज़ लोगों को दिखाते भी हैं, तुफ है ऐसे मुसलमानों पर, कहाँ पहुँच गए हम तालीम के नाम पर, कहाँ पहुँच गए हम तरक्की के नाम पर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम करार दिया है अल खमरा वल मैसिरा वल कूबता, आपने फरमाया कि शराब हराम है, जुआ हराम है, ढोल हराम है। वो कुल्लु मुस्क वकाल कुल्लु मुस्किरिन हराम, और कहा कि हर वो चीज़ जो नशा पैदा कर दे वो हराम है। हज़रत सहल इब्न साद रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं प्यारे नबी ने फरमाया सयकूनु फ़ी आखिरी ज़माने खसफ़ुन व क़ज़फ़ुन व मस्ख़ुन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आखिरी ज़माने में अज़ाब आएगा, आखिरी ज़माने में अज़ाब आएगा। वो अज़ाब कैसा होगा? खसफ़ुन, ज़मीन धंसा दिए जाएंगे, व क़ज़फ़ुन, आसमान से पत्थरों की बारिश होगी, व मस्ख़ुन, और चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे। ये तीनों अज़ाब हैं कि नहीं? मेरे भाइयों, मैं आपसे सवाल करके जवाब नहीं पूछता हूँ, आप अपने दिल में जवाब दें। यहाँ बैठा हुआ हर नौजवान, हर बूढ़ा, मर्द औरत अपने आप बारे में सोचें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पेशीन गोई पूरी हुई कि नहीं। सयकूनु फ़ी आखिरी ज़माने खज़फ़ुन व क़ज़फ़ुन व मस्ख़ुन, अल्लाह के नबी ने फरमाया आखिरी ज़माने में अज़ाब की ये तीन शक्लें होंगी, ज़मीन धंसा दी जाएगी, खज़फ़ुन, ज़मीन धंसा दी जाएगी। आज ज़मीनें धंस रही हैं कि नहीं? आज जलजले आ रहे हैं कि नहीं? ज़मीन फट जा रही है, लोग धंसे चले जा रहे हैं, बिल्डिंगें की बिल्डिंगें ज़मीन बोस हो जा रही हैं। हम देखते हैं आपने फरमाया खसफ़ुन, ज़मीन धंसा दी जाएगी, व क़ज़फ़ुन, पत्थरों की बारिश होगी। पत्थरों की बारिश बरसा करके अल्लाह तबारक व तआला फसलों को तबाह कर देता है, फसलों को बर्बाद कर देता है, और हर साल ये नज़ारा हम अपनी आँखों से देखते हैं। वह मसख़ुन, चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे। आज चेहरे पर रौनक नहीं रह गई है, आज चेहरा वो नूरानी चेहरा जिसको देख करके अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत के शाहकार नज़र आते थे, वो चेहरे बिगड़ गए हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया ये तीनों अज़ाब आएगा। कीला, कहा गया वो मता ज़ालिका या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल ये अज़ाब कब होगा? सहाबे किराम डर गए कि कहीं हमारे ज़माने में तो नहीं आ गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा ज़हरतिल मआज़िफ़ु वल्क़ैनातु वस्तहल्लतिल ख़ुमर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये उस वक्त होगा इज़ा ज़हरतिल मआज़िफ़ु, जब आलात मौसीकी बढ़ जाएंगे, जब गाने बाजे का रिवाज हो जाएगा। मेरे भाइयों, गाना बाजा आज कोई जगह महफूज नहीं है। आपने फरमाया इज़ा ज़हरतिल मआज़िफ़, जब गाने बाजे बढ़ जाएंगे तो उस वक्त ये अज़ाब हो जाए आएगा। वल्क़ैनातु, गाने वालियाँ,
गाने वालियां, नाचने वालियां, रंडियों की तादाद हो जाएगी। आज देखिए हालात क्या हैं। आज हमारे नौजवान, उनको हज़रत आयशा की सीरत, हज़रत फातिमा की सीरत रज़ी अल्लाहु ताला अन्हुन्ना, इनकी सीरतें नहीं पढ़ना चाहते हैं। हमारे नौजवान उन बिगड़े हुए नौजवानों को अपना आइडियल और नमूना बनाते हैं, और हमारी ख़वातीन उन बिगड़ी हुई ख़वातीन को, जिन पर अल्लाह की लानतें बरसती हैं, जो उम्मत की गुमराही का सबब बनी हुई हैं, उन्हीं को अपना आइडियल और नमूना समझती हैं। प्यारे नबी ने फरमाया कि जब मौसीकी आम हो जाएगी और गाने वालियां आम हो जाएंगी, वस्तहल्लतिल खमर, और शराब को हलाल कर लिया जाएगा, तो उस वक्त ये इस तरह की कैफियतें पैदा होंगी। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। इसको अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी हदीस सहीहुल जामे के अंदर नकल किया है। इसी तरीके से 14वीं चीज़ जिससे हमको अपने आप को बचाना है, ज़िना है। ज़िना ये अख़लाक़ में सबसे बुरी चीज़ है। बद अखलाकी में सबसे पहले नंबर पर अगर कोई है तो जिना है। आज जिना कैसा आम हो गया। हमारी आंखें जिना करती, हमारे कान जिना करते, हमारी जुबान जिना करती, और जिना की जो असल कैफियत, जो मतलूब है, वो भी आम हो गई है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अज़्ज़ानियत व ज़ानी फजलिदु कुल्ल वाहिद मिनहुमा मिय्यत जल्दा। जिना करने वाली औरत, जिना करने वाला मर्द, फजलिदु कुल्ल वाहिद मिनहुमा मिय्यत जल्दा, उनमें से हर एक को 100 कोड़े मारे जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अल्लाह ताला ने फरमाया, फजलिदु कुल्ल वाहिद मिनहुमा मिय्यत जल्दा, उनमें से हर एक को 100 कोड़े मारे जाएंगे। वला ताखुदुकुम बिहिमा राफतुन फी दीनिल्लाह, अल्लाह के दीन के हद को कायम करने में किसी के ऊपर रहमदिली नहीं की जाएगी। बच्चा है छोड़ दो, नहीं। बूढ़ा है छोड़ दो, नहीं। गरीब है छोड़ दो, नहीं। अमीर है छोड़ दो, नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि उनके दरमियान हुदूद कायम करने में, वला ताखुदुकुम बिहिमा राफतुन फी दीनिल्लाह, अल्लाह के दीन के हुदूद को कायम करने में उनके साथ किसी तरह की कोई रियायत नहीं की जाएगी। इन कुंतुम तूमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर तुम अल्लाह पर और यौम आखरत पर ईमान रखते हो, तो ऐसे लोगों को ये सज़ा ज़रूर दो, उनको माफ़ नहीं करना है। वल यशहद अज़ाबहुमा ताइफतुम मिनल मोमिनीन, और जब इनको अजाब दिया जाएगा, जब इनको सज़ा दी जाएगी, जब इनको कोड़े मारे जाएंगे, तो बंद कमरे में नहीं, लोगों के सामने ने मारे जाएंगे, ताकि दूसरे मोमिन देख करके उनके अंदर यह दहशत पैदा हो जाए कि अगर हम जिना करेंगे तो हमारे साथ भी यही मामला होगा। जिना दो तरह का होता है, एक वो जो इंसान शादीशुदा है फिर भी जिना करता है, उसकी सजा अलग, उसको रजम किया जाएगा, और जो गैर शादीशुदा है वो अगर जिना किया तो उसको 100 कोड़े मारे जाएंगे और 1 साल के लिए शहर बदर किया जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, एक नौजवान किसी के यहाँ काम करता था, उसकी बीवी से उसने जिना कर लिया। बीवी जो है वो शादीशुदा थी, वो नौजवान लड़का था जो वो गैर शादीशुदा था, दोनों में जिना हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये मसला गया, तो आपने उस लड़के को 100 कोड़े मारने का हुक्म दिया, कहा इसको 100 कोड़े मारे जाएं, और औरत शादीशुदा थी। प्यारे नबी ने फरमाया, वो अपने जुर्म का अगर इकबाल कर ले, इकरार कर ले, तो उसको रजम कर दो। चुनांचे उसको रजम कर दिया गया। मर्द हो या औरत, गैर शादीशुदा है तो उसको 100 कोड़े मारे जाएंगे, 1 साल के लिए शहरे बदर किया जाएगा, और अगर शादीशुदा है तो उसको रजम किया जाएगा, उसको उसके पत्थर मार करके उसको हलाक कर दिया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने जिना से बचने के लिए बहुत सारी पाबंदियां लगाई हैं। अल्लाह तआला ने फरमाया, ला तक़रबुज़ ज़िना, ज़िना के करीब मत जाओ, इन्नहु काना फ़ाहिशतन वसा सबीला, सूरह इसरा की आयत है, बेशक ये गंदी बात है और बुरा रास्ता है। ज़िना के करीब मत जाओ, ज़िना करना गुनाह है, करीब जाने में क्या हर्ज है? नहीं, करीब जाओगे तो जिना में वाकई हो जाओगे। वो तमाम मुहिमात और वो तमाम सबील और रास्ते जो इंसान को जिना के करीब कर देते हैं, उनसे अपने आप को बचना चाहिए। ये बेहयाई, ये बेशर्मी, ये औरियानियत, ये मर्द जन का इख्तलात, ये जिना के करीब करने वाली चीज़ें हैं। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने पहले ही मना कर दिया कि करीब मत जाओ, बेहयाई से दूर रहो। मर्द जन का इख्तलात जिना से करीब करता है,
बेहयाई जिना से करीब करती है। औरतों की उरियानियत, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, कासियातुन आरियातुन मुमीलातुन माइलात, ऐसी औरतें पैदा होंगी जो कपड़े पहनेंगी फिर भी नंगे रहेंगी, खुद माइल होंगी, लोगों को माइल करेंगी। आज ये छोटे छोटे कपड़े, आज ये उरियानियत, आज ये फहाशी बड़ी तेजी के साथ फैल रही है। हमारे नौजवान अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और जिना के मुर्तकिब हो जाते हैं। नौजवानों, अपने ईमान की हिफाजत करो। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अजीज़े मिस्र की बीवी ने बुलाया था, बंद कमरे में, सारे दरवाजे बंद हैं, मलके वक्त बुला रही है, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, माअज़ अल्लाह, अल्लाह की पनाह, अपने जवानी की हिफाजत करो, अपने इस्मतों की हिफाजत करो, मरना है, अल्लाह के सामने हाजिर होना है, कहीं ऐसा ना हो हमारी जवानी दागदार हो जाए और हम अल्लाह के सामने जब जाएं तो हमें जिल्लत और रुसवाई उठानी पड़े। सहाबाए किराम ने कुछ गलतियां हुई और उन लोगों ने अज़ाब इलाही से बचने के लिए दुनिया में उन्होंने अज़ाब सहना गवारा कर लिया, लेकिन आखिरत के अज़ाब से बचने के लिए उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर होकर के और आपसे इल्तिजा की कि अल्लाह के रसूल हमें पाक कर दीजिए। सही मुस्लिम की हदीस है, कबीले जुहैना की एक औरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई, कहा अल्लाह के रसूल मुझसे जिना हो गया है, मैं हामिला हूँ, मेरे पेट में बच्चा पल रहा है। प्यारे नबी ने उसके घर वालों को बुलाया और कहा ये सही कह रही है, कहा हाँ हाँ हुजूर ये बात सही है। आपने फरमाया ले जाओ इसकी परवरिश करो, कब तक, जब तक कि बच्चा पैदा ना हो जाए। उस वक्त तक उसकी परवरिश की गई, बच्चा पैदा हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बच्चे को उसके सरपरस्त के हवाले किया, उसके जिस्म पर कपड़े बांध दिए गए और उसको पत्थरों से मार कर खत्म कर दिया गया। सही मुस्लिम की हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे बढ़े, हमारे नबी का हाथ पकड़ लिया, कहा हुज़ूर आप इसकी नमाज जनाजा पढ़ा रहे हैं, ये बदकार औरत है और इसने जिना किया था। हमारे नबी ने फरमाया उमर तुम कैसी बात करते हो, इससे बड़ी तौबा क्या हो सकती है कि इसने अल्लाह की रजा के लिए दुनिया में अपनी जान अल्लाह के हवाले कर दी। प्यारे नबी ने फरमाया अगर इसकी तौबा को मदीने के 70 आदमियों पर तकसीम कर दी जाए तो वो 70 आदमी भी जन्नत में चले जाएंगे, उनकी बख्शिश हो जाएगी। मेरे भाइयों जिना हो गया, उन लोगों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर होकर के सज़ा की फरियाद की। माई जसलमी का वाकया मशहूर है, प्यारे नबी की खिदमत में पहुँचते हैं, कहते हैं हुज़ूर तहिरनी या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल मुझे पाक कर दीजिए। हमारे नबी ने फरमाया किससे पाक कर दें, कहा हुजूर मुझसे गलती हो गई है, मैंने जिना कर लिया है। प्यारे नबी ने फरमाया कोई माइस को देखे, कहीं इन्होंने शराब तो नहीं पी रखी है। एक सहाबी गए, कहा हुजूर इन्होंने शराब नहीं पी है। प्यारे नबी ने फरमाया अच्छा, हुक्म दिया गया, उनको उनके ऊपर पत्थर मारे गए, उनको पत्थर से मार कर हलाक किया गया। हज़रत माइस असलमी को जब मारा गया और पत्थरों से मार मार करके उनको ख़त्म कर दिया गया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई, लोग दो हिस्सों में तकसीम हो गए। बाज़ लोगों ने कहा माइस असलमी का मामला छुपा हुआ था, उन्होंने नबी के पास पहुंच करके उसको जाहिर कर दिया, उनको नहीं करना चाहिए था। बाज़ लोगों ने कहा माइस असलमी बहुत अच्छे थे, दुनिया की मुसीबतों को उन्होंने बर्दाश्त कर लिया और आखिरत के अज़ाब से अपने आप को बचा लिया। मेरे भाइयों, प्यारे नबी बाहर निकले, देखा सहाबा दो ग्रुप में है, प्यारे नबी ने फरमाया इस्तगफिरु लिअखीकुम माइज़ अलअस्लमी, तुम अपने भाई माइज़ अस्लमी के लिए मगफरत की दुआ करो। प्यारे नबी ने फरमाया माइज़ अस्लमी ने ऐसी तौबा की है कि उनकी तौबा को एक जमात पर अगर तकसीम किया जाए तो वो जमात के गुनाहों को अल्लाह माफ कर देगा और सबको जन्नत में दाखिल कर देगा। मेरे भाइयों, सहाबे किराम से भी गलतियां हुई, हो जाती हैं। अगर कोई मर्द, कोई औरत, कोई लड़का, कोई लड़की हमारी इस मजलिस में बैठा हुआ है, इस मस्जिद में बैठा हुआ है जिसने ये गुनाह किया है, मेरे भाइयों इस्लामी शरीयत यहां नहीं है, इस्लामी कानून का निफाज यहां नहीं है, हम जमहूरी मुल्क में हैं, लेकिन आपके गुनाह को अल्लाह जानता है। अल्लाह के लिए तौबा करें, अभी तौबा करें, इसी वक्त तौबा करें, कबल इसके कि मौत आ जाए अल्लाह से तौबा कर लें, अपनी दुनिया में तौबा करके अपनी आखरत को बचा लें। मेरे भाइयों यही सच्चे मोमिन की पहचान है। अल्लाह तबारक व तआला हमारे गुनाहों को माफ फरमाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज में जो बहुत सारे वाकयात देखे, बहुत सारे नजारे देखे, उसमें से एक नजारा यह भी था। आपने देखा एक बहुत बड़ा तन्नूर है, उसके नीचे आग चल रही है, उसमें बरहना मर्द और औरत हैं। जब आग भड़कती है तो वो बरहना मर्द और औरत ऊपर जाते हैं। उस तन्नूर का मुंह बहुत बारीक है, ऐसा लगता है कि आग जब भड़केगी तो ये लोग बाहर निकल जाएंगे, लेकिन जब आग कम होती है तो ये लोग फिर नीचे आते हैं।
برہنہ ہیں، مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں۔ حضور نے پوچھا، جبریل سے کہا، یہ کون لوگ ہیں جن کو اتنی سخت سزائیں مل رہی ہیں، جو آگ کے تنور میں جل رہے ہیں، برہنہ ہیں؟ حضرت جبریل نے کہا، حضور، یہ وہ لوگ ہیں جو ناجائز طریقے سے اپنی شہوتوں کو پوری کرتے تھے، جو زنا کا ارتکاب کرتے تھے۔ میرے بھائیو، انسانوں کی بات تو چھوڑو، جانور بھی اس غیرت کو برداشت نہیں کرتا ہے۔ صحیح بخاری کی وہ حدیث میں آپ کو بیان کر دوں، حضرت عمر ابن میمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، زمانے جاہلیت میں میں نے ایک بندریا کو دیکھا، اس بندریا نے جا کر کے ایک بندر سے زنا کر لیا۔ بندروں نے جب دیکھا کہ ایک بندریا نے دوسرے بندر سے زنا کر لیا ہے، تو تمام بندروں نے اس بندریا کو اکٹھا کیا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہتے ہیں بندروں نے اس بندریا کو پتھر مارا، اور پتھر مار مار کر کے اس بندریا کو ختم کر دیا۔ عمر ابن میمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے دیکھا، میری غیرت بھی بیدار ہوئی، میں نے بھی اس بندریا کو پتھر مارا۔ میرے بھائیو، جانور بھی اس بات کو برداشت نہیں کرتا ہے۔ آج کتنے مسلمان مرد اور عورت ہیں، کتنے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ہیں، جو اس طریقے سے، غلط طریقے سے اپنی شہوتیں پوری کرتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہر وہ کام جو ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی تباہی کا سبب ہے، اللہ ہمیں ان کاموں سے بچنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے، اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك يا ارحم الراحمين، امين۔ الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد، كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، انك حميد مجيد۔ اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم۔ عباد الله، رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ اذكروا الله يذكركم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، وأقيموا الصلاة۔